5 ऐसे तरीके जिसकी मदद से आप बच्चे की खांसी का इलाज घर में कर सकते हैं। नंबर 1, बच्चे की हाइड्रेशन बहुत अच्छी रखें। बच्चे को नीम गर्म पानी, सूप या यखनी का इस्तेमाल करवा सकते हैं। नंबर 2, अगर बच्चे की उम्र 1 साल से ज़्यादा है तो उसको शहद का इस्तेमाल भी करवा सकते हैं, या फिर वार्म एप्पल जूस का इस्तेमाल करवाएं। नंबर 3, बच्चा जब बाहर जाए तो उसको मास्क का इस्तेमाल करने का कहें, इससे गर्द, आलूद और पोलन से बच्चा बच जाएगा। नंबर 4, घर के अंदर आप ह्यूमिडिफायर या कॉन्स्टेंट मिस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 5, जिन दिनों बच्चा बीमार है बच्चे को मैक्सिमम रेस्ट करवाएं। अगर इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी बच्चे को खांसी लगातार रह रही है, खांसी के साथ बच्चे को बुखार, रेशा या बलगम है, या रात के वक्त खांसी होती है, तो डॉक्टर से रजू करें।